छोटी चिड़िया मीरा हर दिन खुले आसमान में उड़ती थी, लेकिन एक दिन शिकारी के तीर ने उसका पंख तोड़ दिया। वह दर्द में जमीन पर गिरी। अब न उड़ सकती थी, न खुद के लिए खाना जुटा सकती थी। अकेली, लाचार और भूखी मीरा को सबने छोड़ दिया, लेकिन एक कबूतर आरव हर दिन उसके पास आता, उसे खाना खिलाता और हिम्मत देता। मीरा ने उम्मीद छोड़ दी थी, पर आरव ने नहीं। वह उसे रोज अपने पंख फैलाने के लिए प्रेरित करता। धीरे धीरे मीरा ने फिर से कोशिश करनी शुरू की। कई असफलताओं के बाद एक दिन सूरज की पहली किरण के साथ उसने अपने पंख फैलाए और उड़ गई। अरे, आपने अभी तक इनकी दोस्ती को लाइक नहीं किया।